Hello friends, I'm Namrata Dagra. Welcome back to Groot Academy. Hope all of you are well and good. आपकी प्रिपरेशंस भी बहुत अच्छी चल रही होंगी आई गेस। तो आपकी उसी प्रिपरेशंस में एक और एडिशन करने के लिए मैं आज का ये चैप्टर आपके लिए लेके आई हूँ। सो ये चैप्टर क्लास 9th की बुक बी हाइव में दिया हुआ है जिसका टाइटल है पैकिंग। दिस इज चैप्टर नंबर 7 गाइज एंड इट्स रिटन बाय जेरोम के जेरोम। और फ्रेंड्स इसके बारे में अब थोड़ी सी डिटेल में आपको बता दूं कि ये चैप्टर एक्चुअली एक वर्क है जेरोम का थ्री मैन इन अ बोट, जो कि 1889 में यानी 1889 में पब्लिश कराया गया था। तो उस वर्क में से एक छोटा सा एक्सट्रैक्ट है ये पैकिंग। तो फ्रेंड्स इस चैप्टर में जो नरेटर है वो खुद राइटर है, जेरोम इज़ द नरेटर। और मैं आपको बता दूं कि नरेटर मतलब होता है जो कहानी सुना रहा होता है। तो इस कहानी को भी सुना रहा है राइटर खुद, तो वो नरेटर है। जिस तरह से आप इस वीडियो में मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, मैं आपको बता रही हूँ, मैं सुना रही हूँ कहानी, तो आई एम द नरेटर ऑफ दिस वीडियो। और इस चैप्टर के नरेटर हैं जेरोम के जेरोम। और ये चैप्टर बहुत फ़नी है, आपको बहुत मज़ा आएगा इसको सुन के। तो इस चैप्टर की शुरुआत में ही राइटर बोलता है कि मुझे पैकिंग करना बहुत अच्छा लगता है एंड आई थिंक कि मैं सबसे अच्छा पैकर हूँ। पैकर यानी कि जो पैकिंग करे। एक्चुअली नरेटर और उसके दो दोस्त जॉर्ज एंड हैरिस, ये तीनों जने कहीं जाने के लिए सोचते हैं, एक छोटा सा ट्रिप प्लान करते हैं। तो उसके लिए पैकिंग करनी होती है। तो राइटर कहता है कि मैं ही पैकिंग करूँगा, मुझे पैकिंग करना बहुत अच्छा लगता है और साथ में मैं सबसे अच्छी पैकिंग करूँगा, ये भी वो अश्योर करता है उन दोनों को। तो पैकिंग स्टार्ट हो जाती है। नरेटर को लगता है कि उसके दोस्त जॉर्ज और हैरिस ये दोनों भी मेरी मदद करेंगे, लेकिन वो दोनों आराम से कुर्सी पे बैठ जाते हैं और सिगार पीने लग जाते हैं और नरेटर बेचारा अकेला ही पैकिंग कर रहा होता है। और उनका ये बिहेवियर देख के वो नरेटर थोड़ा सा इरिटेट भी हो जाता है, गुस्सा सा आ जाता है उसको, लेकिन वो कुछ कहता नहीं है। वो अपना पैकिंग में ध्यान लगा के अपना पैकिंग करता रहता है। और फिर जैसे धीरे धीरे टाइम बीतता जाता है, पैकिंग कंप्लीट होने में ज़्यादा टाइम लग रहा होता है, तो नरेटर सोचता है कि ये तो मैंने गलती कर ली काम लेके, ये दोनों अपने अपने कर लेते तो ठीक था, क्योंकि ये तो बहुत लंबा प्रोसेस हो रहा है, ये दोनों तो मेरी हेल्प भी नहीं कर रहे। पर चलो कोई बात नहीं, अब तो ले लिया सो करना ही पड़ेगा। तो एट लास्ट उसकी पैकिंग कंप्लीट हो जाती है और वो बैग को बंद कर देता है। फिर हैरिस उससे पूछता है कि क्या तुमने मेरे बूट्स पैक कर दिए? तो नरेटर को फिर से बैग खोलना पड़ता है और उसके बूट्स भी पैक करने पड़ते हैं। उसके बाद फिर नरेटर को याद आता है कि शायद मैंने अपना टूथब्रश नहीं डाला है। तो वो बैग को दोबारा से खोलता है और सारी चीज़ें, कपड़े वगैरह सब कुछ झाड़ झाड़ के देखता है कि कहीं इनके अंदर तो नहीं है टूथब्रश। लेकिन फिर लास्ट में वो टूथब्रश हैरिस के बूट में मिलता है उसको, और उसको सारा बैग दोबारा से पैक करना पड़ता है। उसने सामान जो भी घेर दिया था वो फिर से पैक करना पड़ता है और इस बार पैकिंग करके वो दोबारा से बैग को बंद कर देता है। उसके बाद फिर उसको याद आता है कि ओहो, मैंने अपना तंबाकू का पाउच तो अंदर ही रख दिया। तो फिर से वो बैग खोलता है और लास्ट में फाइनली उसकी पैकिंग 10:05 पर रात को ख़त्म होती है। फिर हैरिस और जॉर्ज जो है, इन दोनों का काम क्या होता है कि जो खाने पीने का सामान वो ले जाने वाले हैं जिस टोकरी में, वो टोकरी उनको पैक करनी होती है। तो वो दोनों बड़ा लाइटली लेते हैं इस काम को कि चलो यार कर लेंगे, कोई बात नहीं, क्या हो गया, अभी तो टाइम बहुत पड़ा है, कर लेंगे, कोई बात नहीं। तो ज़्यादा सीरियसली नहीं लेते वो और ऐसे बेमन से काम करते हैं। तो वो चीज़ें ख़राब ज़्यादा करते हैं और काम कम करते हैं। सबसे पहले तो वो एक कप तोड़ देते हैं। तो उनके इस बिहेवियर की वजह से नरेटर बोलता है कि हैरिस जो है वो वर्ल्ड का सबसे घटिया पैकर है, मतलब उसको पैकिंग ज़रा सी भी करनी नहीं आती। उसके बाद हैरिस ने क्या किया कि जो जैम होती है ना, उसने टमाटर के ऊपर जैम रख दिया। तो अब किसी सॉफ्ट चीज़ के ऊपर आप भारी चीज़ रखोगे तो फिर वो स्क्वैश तो हो ही जाएगी ना। तो फिर वो टमाटर का भी यही हाल हुआ, बेचारा उस टमाटर की हालत ख़राब हो गई और उनको टमाटर को चम्मच से निकालना पड़ा बाहर। उसके बाद फिर जॉर्ज का पैर बटर के ऊपर रखा गया और वो भी कुचला गया बेचारा। तो नैरेटर ये सब देख रहा था, इरिटेट भी हो रहा था
लेकिन वो कुछ कह नहीं रहा था, चुपचाप बैठा हुआ था, देख रहा था उनको। कभी तो वो चीज़ों के ऊपर पाँव रख देते थे, तो कभी सामान को इधर उधर रख देते थे कि ये चीज़ लास्ट में पैक करनी है तो इसको बाद में ले लेंगे, अपने आगे पीछे इधर उधर रख देते थे। तो जब वो चीज़ चाहिए होती थी तब वो ढूंढते रह जाते थे, मिलती नहीं थी उनको। फिर लास्ट में क्या होता है, उन्होंने पाइज़ को सबसे नीचे रख दिया और भारी सामान उसके ऊपर रख दिया, तो बेचारी उन पाइज़ की भी हालत ख़राब हो गई। उसके बाद फिर उन्हें बटर को पैक करना था, तो उन लोगों ने क्या किया कि बटर को एक केटल में पैक करने के लिए सोचा। केटल कहते हैं केतली को, तो वो केतली में पैक करने की कोशिश करने लगे बटर को, लेकिन वो नहीं हो पाई। तो उन्होंने लास्ट में बटर को एक चेयर के ऊपर रख दिया और थोड़ी देर बाद हैरिस उस चेयर पे बैठ गया। अब सोचो उसकी क्या हालत हुई होगी। लेकिन फिर भी किसी को पता नहीं चला और वो बटर उसकी पैंट पे चिपक गया। अब वो कई देर तक ढूंढते रहे बटर कहाँ गया, बटर कहाँ। लास्ट में फिर जॉर्ज ने उसको हैरिस की पैंट पे चिपका हुआ देखा, तो फिर उन्होंने उसको उतारा और उसके बाद फिर उसको एक टी पॉट के अंदर पैक किया, यानी जो चाय वाला पॉट होता है उसके अंदर पैक किया उन्होंने उसको। अब इन लोगों की तो हो गई। अब एक और जो सबसे बड़ी डिस्टर्बेंस है, उनका डॉग मॉन्टमोरेंसी, वो आता है। अब इसी की कमी रह गई थी बस। तो ये आता है और इसके बारे में नरेटर कहता है कि इसकी तो हर चीज़ में टांग अड़ाने की आदत ही है, बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस क्रिएट करता है ये डॉग। जहाँ पे उसको नहीं होना चाहिए ना, वहाँ तो ये ज़रूर पहले पहुँच जाता है। तो वो डॉग भी बड़ा शरारती होता है। तो एक तरह से वो डिस्टर्बेंस का पैकेज होता है पूरा। खास बात क्या होती है उसकी कि वो जिन चीज़ों को पैक करना होता है ना, उन्हीं के ऊपर जाके बैठ जाता है। एक बार वो जैम के अंदर अपना पैर डाल देता है, कभी वो टी स्पून्स को, यानी कि जो चम्मच होती है, उन्हें ख़राब कर देता है। और तो और लेमन्स जो होते हैं, नींबू नींबू को वो रैट्स की तरह ट्रीट करता है और उनके साथ खेल रहा होता है मस्ती से। लास्ट में फाइनली रात के 12:50 पे उनकी पैकिंग ख़त्म होती है और हैरिस जो है वो बास्केट के ऊपर ही बैठ जाता है, उसी टोकरी पे जो उन्होंने पैक करी थी उसके ऊपर ही बैठ जाता है वो। और अब वो तीनों जन बहुत ज़्यादा थक जाते हैं, ऐसा लगता है कि बस बेड पे लेटते ही नींद आ जाएगी। और ऊपर जाते हैं वो सोने के लिए और वो आपस में ये तय करते हैं कि सुबह 6:30 बजे वो उठ जाएंगे। और जॉर्ज तो तुरंत ही सो जाता है। उसके बाद नरेटर और हैरिस को एक शरारत दिमाग में आती है जॉर्ज के लिए। तो वो दोनों क्या करते हैं, जॉर्ज के बेड के पास एक बाथ रख देते हैं ताकि वो सुबह सुबह जब उठे जॉर्ज तो उसके अंदर ही गिरे सीधा। तो ऐसी वो शरारत करते हैं। सो विद दिस वी आर डन विद द चैप्टर। आई होप आपको बहुत मज़ा आया होगा ये स्टोरी सुन के। है छोटी सी स्टोरी है, एक छोटा सा एपिसोड है बस। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।